कर्म बड़ा होता है कि भाग बड़ा होता है। आज गौ माता कह रही है कर्म नहीं करोगे तो फल नहीं मिलेगा। क्यों महाराज? भाग भी तब साथ देगा जब आप कर्म करोगे। और हाथ पर हाथ रखकर बैठ जाओ। जीव का जन्म कर्म से होता है और मृत्यु भी कर्म से होती है। सुख और दुख बंधु ये दोनों कर्म के अधीन है। इसलिए ना भुक्तम क्षीयते कर्मा जन्म कोटि शतैरपि अवश्यमेव भोक्तव्यम कृतम कर्म शुभाशुभम। आज हमने अगर बुरा कर्म किया है तो कल आपका बुरा भाग्य निश्चित है, और आज आपने अच्छा किया है तो ये लिख लो कल आपका दिन अच्छा होना निश्चित है। ये बात भगवान कह रहे हैं, अवश्यमेव भोक्तव्यम कृतम कर्म शुभाशुभम।